Oh, सत श्री अकाल लेडीज एंड जेंटलमैन, माय नेम कुकी। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं पंजाब टूल सिस्टम। आज हम आपको बताएंगे वॉशिंग मशीन का गियर बॉक्स कैसे चेंज करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, करते हैं चालू। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। इसका हमने गियर बॉक्स निकाल लिया था, तो आप देख सकते हो गियर बॉक्स हमने निकाला हुआ है। तो वो हम इसमें नया इंस्टॉल करेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसकी बॉडी को खोल लेंगे। इसकी चारों साइडों में स्क्रू होंगे, तो हमें उसकी बेस को अलग कर देना है। तो कम से कम 4 या 5 स्क्रू लगे होते हैं, तो हमें सबको एक एक करके खोल लेना है और इसकी बेस को अलग कर लेना है। तो हमारी बेस अब खुल गई है, हमें बेस को अलग कर लेना है। बस हमारा गियर बॉक्स चला जाएगा, तो हम पूरी बेस को अलग नहीं करेंगे। ये रहा हमारा गियर बॉक्स। ये हमारी गोदरेज की है और 7 kg की है। यार रखिए सील फ्रेंड्स, सील लगाना ना भूलें, क्योंकि ये न लगी आपकी मोटर भी जल सकती है। ये पानी फेंकेगी मोटर के ऊपर। तो फ्रेंड्स, इसमें हम सॉल्यूशन लगा देंगे ताकि ये लीकेज ना करे। हमें अच्छी तरह सॉल्यूशन लगाना है, देखो पानी लीकेज ना हो हमारा और मोटर पे ना गिरे। थोड़ा सा इसकी बॉडी पे भी लगा देंगे ताकि अच्छी तरह सील हो जाए। तो इसको स्क्रू से अच्छी तरह इसको टाइट कर देना है। तो ये फ्रेंड्स, हमारा गियर बॉक्स हो गया है रेडी। तो ये देखिए साइड में इसके स्पेस है, तो हम क्या करेंगे, इसमें भी सॉल्यूशन डाल देंगे ताकि ये ऊपर से भी अच्छी तरह पैक हो जाए। इसको अच्छी तरह भर देना है सॉल्यूशन को।
इसके ऊपर लगा देना हमने स्क्रू। स्क्रू को कर देंगे अच्छी तरह टाइट, तो हमारा गियर बॉक्स हो गया चेंज। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करना और सब्सक्राइब करना, ताकि आगे आने वाली वीडियो आपके पास पहुंच सके। अभी ये फ्रेंड्स आ गई हमारी वर्किंग कंडीशन में।